वेलकम गाइस माय न्यू वीडियो। दोस्तों आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ आपको ऑडियो बोर्ड है एलईडी में लगने वाला। एलईडी का अगर ऑडियो ख़राब हो जाता है तो इसको अपने उसमें लगाते हैं, तो इसका कनेक्शन कुछ किस प्रकार करते हैं तो इस वीडियो में बताने वाला आपको। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना। ये अलग साइज में है मेरे पास, और कमेंट करके जरूर बताना वीडियो कैसा लगा आपको। कुछ सुझाव हो आपके पास तो मुझे कमेंट करना, कमेंट से आपको कॉन्टेक्ट कर लूँगा मैं। और देख सकते हो मैंने 2 कार्ड तो आपको दिखाया, ये तीसरा नंबर का कार्ड है दोस्तों। देख सकते हो ये जो 18 इंची या 24 इंची जो एलईडी आती है एलसीडी, उसके अंदर ऑडियो लगता है। ये इसमें सिस्टम वही होता है, 5 वोल्ट की सप्लाई से चलता है। ये इसमें लगती है 5 वोल्ट की सप्लाई, और ये जो वाला है ना, ये वाला इसमें 12 से 24 लगती है। यानी कि मैं बताता हूँ अलग अलग तीनों को। ये जो 2 है इसमें 12 से 24 तक के आप लगा सकते हो सप्लाई इस दोनों में। और एंड में मैं इसका जो ये क्या बोलते हैं इसे कि इसका जो डायग्राम है वह मैं लगा दूंगा, तो आप वहाँ से इसको अच्छे से समझ लेना। इस वाले का मैं तीनों का लगा दूंगा। और देख सकते हो माइनस प्लस ऑडियो कहाँ से क्या लेना है, कहाँ से 24 वोल्ट से 8 वोल्ट से 24 वोल्ट में इसका कहाँ पर ऑडियो है क्या है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना यार। और ये देखिए 2 इसमें 2 है, 2 ऐसी लगी हुई है, ये 2 है, बीच में से अलग हो सकते हैं, हो सकते नहीं है, होंगे ये। और ये भी 2 दिखा रहा हूँ मैं आपको, इसका भी देख लो आप। माइनस प्लस और स्पीकर की वायर कहाँ पे लगने हैं, तो कितनी और सप्लाई लगती है, ये बहुत सारे हैं मेरे पास। क्योंकि हम भी एलईडी रिपेयरिंग करते थे, मैंने मंगवाया था ये, तो आपको मैंने बताया कि, और आप जाके देख सकते हो डायग्राम इसका। वीडियो पसंद है तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, कमेंट कर जरूर करना।